ये होता है जब आप मोटरसाइकिल से क्रैश करते हैं। ये है मोटरसाइकिल राइडिंग गियर, एक एयरबैग सिस्टम जो कि खास कपड़े और इक्विपमेंट से डिजाइन किया गया है मोटरसाइकिलिस्ट को राइडिंग के दौरान एक्सीडेंट्स और इंजरी से प्रोटेक्ट करने के लिए, जो दुर्घटना के समय तुरंत ही एक्टिवेट हो जाता है। जैसे ही गैस सिलेंडर का वाल्व खुलता है, एयरबैग तुरंत फूल जाता है, जो स्पाइन और कमर जैसे महत्वपूर्ण हिस्सों को प्रोटेक्ट करता है। ये सिस्टम 98% तक का इम्पैक्ट एब्जॉर्ब कर सकता है, जो राइडर की सुरक्षा सुनिश्चित करता है।